इन पंछियों की आवाजें बहुत ही खतरनाक है। सबसे पहले शूबिल जब भी अपना मुंह खोलता है तो लगता है कि कोई आतंकवादी आ गया है। नेक्स्ट लाफिंग कूकाबुरा, इसकी आवाज तो ऐसी है मानो कोई चुड़ैल हंस रही है। फाइनली लून, इसकी आवाज अगर कोई अकेले जंगल में रात को सुन ले तो सोचो उसका क्या होगा।